अगर एड शीरन के साथ ये न होता तो कभी ये सफायर सॉन्ग बना ही नहीं पाते। अब ये बात 2024 के, जब एड शीरन ट्रोमा में थे क्योंकि इन्होंने अपने बेस्ट फ्रेंड को खो दिया था और इनके ऊपर कोर्ट केस भी चल रहा था। तो इनका मन था एक सैड सॉन्ग की बजाय एक जॉयफुल सॉन्ग बनाने का जो एकदम कलरफुल सा हो। तो इसी टाइम पर इनको अरिजीत सिंह के बारे में पता चलता है, जिनका उस टाइम पर लंदन में सोच रहा था। तो अरिजीत सिंह इनको इंडिया के लिए इनवाइट करते हैं कि आप इंडिया आओ, मैं आपको इंडिया की डाइवर्सिटी के कलर्स दिखाऊंगा। फिर ये फरवरी 2025 में अपने फादर के साथ इंडिया में अरिजीत सिंह के होम टाउन मुर्शिदाबाद जाते हैं और वहां पर ये दोनों 5.5 घंटे तक इस सॉन्ग के बारे में डिस्कस करके शूटिंग करते हैं। इसमें अरिजीत सिंह इनकी हेल्प भी करते हैं सॉन्ग लिखने में। और उसके बाद ये पूरे इंडिया का टूर करते हैं और इस सॉन्ग के जो फाइनल शूटिंग थी ना, वो गोवा में रिकॉर्ड होती है।